पिंकी टिमटिम को खुद से दफना रही है। मुंह में पकड़ी हुई है, देखिए मुंह में पकड़ी और गड्ढा खोद रही है, और देखिए वो डाल दी अपने बच्चा को उसमें, और देखिए अब ढक देगी। देखिए वो ढक रही है, क्योंकि यहाँ जंगल बहुत हो गया तो हम लोग नहीं उसको दफना पाए हैं। देखिए वो मुंह से रख दी अंदर में, अब दफना रही है देखिए। और इसके बाकी के बच्चे यहाँ पे हैं, ये रहे बाकी के बच्चे, और एक वो मर गया, उसको ये खुद से दफना रही है। देखिए नाक से धक्का दे दे के। टाइगर्स भी बिल्कुल ऐसे ही करते हैं, अपने बच्चों को पहले आधा खा जाते हैं फिर दफना देते हैं। पिंकी, पिंकी इधर बेटा। वो अपने बच्चे को खुद से दफना रही है, क्योंकि पहले यहाँ पे साफ था तो हम लोग दफना देते थे।